आज हमारे यहाँ क्या बारिश हो रही है। देखा चारों तरफ मौसम क्या सुहाना हो गया। माघ बसंत पंचमी को आज बारिश हो रही है। देखा देखा पूरी गली कितनी भीगी पड़ी है। देखा बारिश। आज का मौसम कितना बसंत पंचमी का सुहाना हो गया भाई। देखा बारिश की वजह से जोरदार बारिश हो रही। आज भाई हमारे यहाँ बहुत जोर से बारिश हो रही है। देखो गली में पता नहीं क्या फंक्शन चल रहा है।